दोस्तों इस लड़के ने मुझे क्या बना डाला। तो मैं हूँ डिब्बे वाला मैगी, कोई तो मुझे यहाँ से ले चलो। बहुत दिनों से रखा रखा मैं यहाँ पे बोर हो गया हूँ। लड़के जल्दी से एक और डिब्बा धर ले, हम एक साथ दोनों खाएंगे। जल्दी से चल लड़के यहाँ से, मुझे यहाँ से ले चल, नहीं तो ये मुगल वाले मुझे नहीं छोड़ेंगे। जल्दी से लड़के कर केतली में गर्म पानी को रख दिया और मेरे अंदर डाल पहले तो इस मसाले को, इसके बाद डाल इसके अंदर सब्जी और इसके अंदर डाल गर्म पानी। इसके बाद मुझे 5 मिनट तक रख दे, 5 मिनट के बाद मैं बन के तैयार हो जाऊँगा, फिर हम एक साथ खाएंगे। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो को लाइक करो, लड़का मुझे अब खाने वाला है। ये लड़के जल्दी से मुझे खा ले। उई माँ, ये लड़का मुझे क्यों इतना घुमा रहा है, जल्दी से खा लेना। उई माँ।